क्या आपने कभी सोचा है कि अगर उड़ते ही प्लेन पर बिजली गिर जाए तो क्या होगा? हाँ, हैरानी की बात है कि बड़े यात्री विमानों पर कभी कभी बिजली गिरती भी है, लेकिन विमान इस तरह डिजाइन किए जाते हैं कि बिजली उसका बाहरी हिस्सा पर पार करके निकल जाती है और यात्री तक नहीं पहुंचती। इसीलिए अधिकतर मामलों में विमान सुरक्षित रहता है और अपनी उड़ान जारी रखता है। इसी वजह है कि बिजली गिरना आमतौर पर किसी विमान दुर्घटना का कारण नहीं बनता। अगर आपको फैक्ट पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए।